बनना चाहता है ना तू? सम्मान पाने के लिए फिर रहा है। सम्मान ताकि कल मर के अपने जोरों से नजरें मिलाए, अपना सम्मान से उठा हुआ सर दिखाने के लिए। यही चाहता होगा ना तू? ये नहीं होने देंगे। तुमने हमरा सम्मान से उठा हुआ ही सर काट देंगे हम। फिर तड़प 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 करेगा सालों।